ये एचपी का लैपटॉप है। आज इस लैपटॉप के अंदर मैं एसएसडी को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। ये लैपटॉप का मॉडल नंबर आपको टाइटल में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वाली एसर की एसएसडी आज मैं इसके अंदर आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, और कैसे लैपटॉप को ओपन किया जाता है और कैसे एसएसडी को फिट किया जाता है। तो अगर ये सेम मॉडल का लैपटॉप आपके पास भी है तो ये वीडियो देखने के बाद इजीली आप अपने लैपटॉप में भी एसएसडी को फिट कर पाएंगे। तो इसको बैक साइड में जाना है इसकी। जाने के बाद ये वाले दो पेज को ओपन करना है। इसके अंदर हार्ड डिस्क लगी हुई है, हार्ड डिस्क को हमने बाहर निकालना है और एसएसडी इंस्टॉल करनी है। ये कवर को रखेंगे साइड में। ये हमारी हार्ड डिस्क है। ये वाली हार्ड डिस्क निकाल के इसकी जगह एसएसडी को फिट करना है। तो एक तो ये पेज है, ये दो पेज और है। टोटल 3 पेज लगे हुए हैं इसके अंदर। ये सारे पेज, इसके 3 पेज थे। ये वाला, ये वाला, ये वाला, तीनों मैंने ओपन कर दिए। अब इसको हल्का सा हम ऐसे करेंगे, ऐसे स्लाइड करेंगे और हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लेंगे। ये जो हमारी हार्ड डिस्क है बाहर आ गई है। सीगेट कंपनी की इसके अंदर हार्ड डिस्क लगी हुई है 320 जीबी की, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। अब इसके अंदर हम एसएसडी को फिट करते हैं, लेकिन उससे पहले ये जो कवर है, ये कवर हम खोल लेंगे क्योंकि ये एसएसडी के अंदर फिट होगा और ये हमारे काम आएगा। ऐसे ऊपर से प्रेस करेंगे और ये हमारी हार्ड डिस्क है, इसको रखेंगे हम साइड पे। ये हमारा कवर है जो काम आएगा। इसके अंदर मैं लगाने वाला हूँ एसर कंपनी की 240 जीबी की एसएसडी, और ये इसका मॉडल नंबर है। ये पेज है साथ में जो एसएसडी के आते हैं टाइट करने के लिए, इसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि ऑलरेडी पेज है हमारे पास। तो जैसे हमने खोली थी वैसे इसको टाइट कर देंगे। उसके बाद इसको ऐसे ही रखेंगे और आगे की तरफ स्लाइड कर देंगे। फिर थोड़ी होने में दिक्कत आ रही है, देखना पड़ेगा एक बार।
फिट नहीं हो रही है, ये प्रॉपर सेट नहीं बैठ रही है, लेकिन लॉक से जो इसके है वो थोड़े बाहर की तरफ है। अब हुई है ये, हल्का सा इसको ऐसे प्रेस करना पड़ेगा, फिर ऐसे आगे स्लाइड करना पड़ेगा। अब हुई है फिक्स। अब जो इसके पेज थे वापसी लगा देते हैं। तो ये एसएसडी हमने फिट कर दी है और तीनों पेज इसमें लगा दिए। अब जो ऊपर का कवर है, ऊपर का कवर भी हम लगा देते हैं। तो ये हमारी एसएसडी फिट हो गई है। अगर आपके पास भी एचपी का ये सेम मॉडल लैपटॉप है तो इस टाइप से एसएसडी को आप अपने लैपटॉप के अंदर फिट कर सकते हैं। एसएसडी लगाने के बाद जो आपके लैपटॉप की स्पीड है तकरीबन 5 से 7 गुना इंक्रीज हो जाएगी। तो ये मेरे कस्टमर का लैपटॉप है। इस लैपटॉप के अंदर एसएसडी मैंने इसी वजह से लगाई है क्योंकि स्पीड का इशू आ रहा था। अब ये एसएसडी लगाने के बाद इस लैपटॉप की स्पीड जो है वो 5 से 7 गुना इंक्रीज हो जाएगी। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।